ಶ್ರೀ ಗುರು ಬಸವಲಿಂಗಾಯನ ಮಹ ವಿಶ್ವಗುರು ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರನ್ನು ವಿಶ್ವಜ್ಯೋತಿ ಅಕ್ಕ ಮಹಾದೇವಿರವರನ್ನು ಸಕಲ ಶಿವ ಶರಣರನ್ನು ಎನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುತ್ತ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬಸವನಾಡು ಶರಣರ ನಾಡು ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣದಿಂದ ಸರ್ವರಿಗೂ ಈ ಮುಂಜಾನೆಯ ಶರಣ ಒಂದು ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರ ವಚನ ಈ ವಚನದ ಸಂಖ್ಯೆ ಎರಡುನೂರ ತೊಂಬತ್ತಾರು ಇದು ನಾನು ಭಾಳ ದಿವಸ ಮೊದಲೇ ಓದಿದ್ದೀನಿ ಈ ವಚನ ವಚನ ಓದಿದ ಬಳಿಕ ಮತ್ತಿಷ್ಟು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಈ ಶರೀರವೆಂತಕ್ಕಂಥ ದೇವಾಲಯದೊಳಗಿನ ದೇವನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಮಾನವ ನಿರ್ಮಿತ ಮೂರ್ತಿಗಳಲ್ಲಿ ದೇವರನ್ನು ಕಾಣುವುದು ನಮ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರು ಮತ್ತು ಶರಣರು ತಿರಸ್ಕಾರ ಮಾಡಿ ಇಷ್ಟಲಿಂಗವನ್ನು ಧರಿಸಿದ ಬಳಿಕ ಈ ಶರೀರ ಬಿಟ್ಟು ದೇವರಿಲ್ಲ ದೇವರನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಶರೀರ ಇಲ್ಲ ಈ ಸತ್ಯವನ್ನು ತಿಳಿದು ಆಚರಣೆ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥವರನ್ನು ಶರಣರು ಅವರು ಯಾರು ಇದರದು ಇಂತಹ ಆಚರಣೆಯನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ನೂರಾರು ಮೂಢರೂಢಿಗಳ ಮುಖಾಂತರ ಹೊರಗಿನ ಮಾನವ ನಿರ್ಮಿತ ದೈವಗಳ ಬೆನ್ನು ಹತ್ತಿ ತಿರುಗತಕ್ಕಂಥವ್ರನ್ನು ಕಂಡು ಬಸವಣ್ಣನವರು ಒಂದು ವಚನ ಬರೆದಿದ್ದಾರೆ ಭಕ್ತರ ಕಂಡರೆ ಬೋಳ ಅಪ್ಪಿರಯ್ಯ ಸವಣರ ಕಂಡರೆ ಬತ್ತಲೆ ಅಪ್ಪಿರಯ್ಯ ಹಾರುವರ ಕಂಡರೆ ಹರಿನಾಮ ಎಂಬುವರಯ್ಯ ಅವರವರ ಕಂಡರೆ ಅವರವರಂತೆ ಸೂಳೆಗೆ ಹುಟ್ಟಿದವರ ಎನಗೊಮ್ಮೆಯೂ ತೋರದಿರಯ್ಯ ಕೂಡಲ ಸಂಗಯ್ಯನ ಪೂಜಿಸಿ ಕೂಡಲ ಸಂಗಯ್ಯನ ಪೂಜಿಸಿ ಅನ್ಯ ದೈವಂಗಳಿಗೆ ಎರಗಿ ಅನ್ಯ ದೈವಗಳಿಗೆ ಎರಗಿ ಭಕ್ತರೆನಿಸಿಕೊಂಬ ಅಜ್ಞಾನಿಗಳ ನಾನೆಂತೂ ನಂಬುವೆನಯ್ಯ ನಾನೆಂದು ನಾನೆಂಬೆನೆಯ ಈ ಗ್ರಂಥದಲ್ಲಿ ಈ ವಚನಕ್ಕೂ ಇದೆ ಬಸವಣ್ಣನವರ ವಚನ ಈ ವಚನಕ ಭಾವಾರ್ಥಕ್ಕೆ ಯಾವತ್ತೆ भक्तर कंडर है बोला तिरैया मानव निर्मित कहाँ पर भी तुमको जो भी मन्नत मांगेंगे वो मिलें मुरादा पूरा होंगे वो होंगे ये होंगे ऐसा जो आकर्षण करके लोगों को दिमाग में डाला ना झूठे विचार तो ऐसे उनको देखकर दिखावा हुआ लगता है बसवना जी घर में माँ बाप भाई बहनों के साथ झगड़ा करते हैं गली के अंदर गांव के अंदर और वहाँ पर मानव निर्मित एक मूर्ति चाहे सोने का हो चांदी का हो पित्तल का हो पत्थर का हो उसको डर डर के ऐसा करते डरते भक्त तो रे बोड़ा प्रयावणरा कंडर है बत्तले प्रिय आप लोग देखे होंगे कुछ लोग बिना कपड़े से फिरते हैं उन्हें महान भक्त हो समझते तो उनको जाकर पांव पकड़ते अपना अंदर का भगवान को भूल जाते ये देख कर लिखा हुआ है हार है हार वकंड हरिनामय बो रैम आप तमाम जप कर, करते बैठो बोलो करेंगे लेकिन अंदर का मालिक को मजबूती से एक तरफा नहीं होंगे कंडरे हरिनाम कंडरे अंते इनो इधर जा रहा बोले तो उनका पीछे भागने का और इनो इधर जा रहा देखे ना प्रयागराज पानी में डुबकी मारने का गए कितने लोग झूठ बोलना चोरी करना दूसरों का निंदा करना आ? किसी के साथ बुरा काम करना कितने लोग छोड़े उल्टा ज्यादा हो गए देश के अंदर भ्रष्टाचार बढ़ रहा है रोज का रोज बढ़ रहा है कोर्ट के अंदर देखो कितने लोग अपराधी लोग रहते हैं रिश्वत देकर एक दूसरे को गरीबों को लुटाने का काम चल रहा <coughs> अवर अवर, अवर कंडरे अवर अवर अंत सूढ़े यमय तो रैया सूढ़े गए हट्टी पर तो जैसे कि एक वेशवाटिके करने वाले हैं समझो उनका वो एक काम रहता हो कोई भी जाते हैं उनके पास अगर एक दिन उनको क्या बच्चा पैदा हो गया तो कितने उनका नाम लगा रख सकते बताओ उनका कितनों उनका नाम रख सकते नाम बोल नहीं सकते कौन कैसा बच्चा पैदा हुआ क्या नहीं कूड़ल संगम देवन पूज छाती पे लिंग बांध कर छाती पे लिंग क्यों बांधे भाई बांधने के बाद में भी अरे मैं भी ऐसे वचन पढ़ पढ़ कर अरे बाप रे उतना बुरा नाम क्यों लगा लेना तिनको बोलकर छोड़ देना सूढ़ के हुट्टी रो यानी वो अब लोगों को मेरे को मत मेरा सामने दिखना नहीं ऐसा बोलते महात्मा बसवाना जी एक प्राइम मिनिस्टर होकर उन्होंने ऐसा क्यों कहा किसी के बारे में बुरा नहीं होता वो हो। लेकिन ईमानदारी से अगर सब लोग चलना सीखे तो समाज कितना भला होता बोलो अब देखें धर्मस्थल का रोज़ वीडियो देख रो। धर्मस्थल धर्मस्थल के पास ऐसा क्यों होना बताओ कोई बोलते हजार लोग हैं मरे कोई बोलते सबसे ज़्यादा लोग रेप हो गए वो हो गए छोटे छोटे युवक लोगों को ये क्या देखना हो रहा है क्या सुनना हो रहा है भगवान के नाम पे? मैं तो कहता हूँ दुनिया का धर्मस्थल एक ही है इस धरती पे, इस धरती पे धर्मस्थला कहाँ तो है बोले तो सिर्फ बारहवीं शताब्दी में का महात्मा बसवण्णा जी प्रधानमंत्री होकर स्थापन किया सो अनुभव मंडप असली स्थल ये होता है इस किताब के अंदर लिखा हुआ है दो हजार पाँच सौ वचन है सौ से ज्यादा शरणों का मेहनत करने वाले उत्पादक लोगों का वचन है कल के लिए एक दाना नहीं रख लिए एक पैसा नहीं रख लिए उतना दासों नहीं करे हमसे पैसे लेके दासों खिला के पैसे कमा के रोज बड्डी का धंधा करते कहते ಹಾ ಯಾ ಹೊರ ಇದ್ದೇಶ ಹಾಂ ಅವರವರ ಕಂಡರೆ ಅವರವರಂತೆ ಸೂಳಿಗೆ ಹುಟ್ಟಿದವರೇನ ಒಮ್ಮೆಯೂ ತೋರದಿಲ್ಲಯ್ಯಾ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವನ ಪೂಜಿಸಿ ಹಾ ಲಿಂಗ ಅನ್ಯ ದೈವಗಳಿಗೆ ಅರಗಿ ಭಕ್ತರೆನಿಸಿಕೊಂಬ ಅಜ್ಞಾನಿಗಳ ನಾನೆಂತು ನಂಬುವೆನೆಯಾ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವಾ ಛ್ಯಾತಿಪೇಷ್ಲಿಂಗ್ಕರ್ एक औरत के साथ शादी कर लेते हैं मंगलसूत्र बांधते गले में फिर दूसरे औरतों के पीछे पड़े तो क्या बोलते हैं एड्स बीमारी आता आकर गया ना हजारों लाखों लोग मर गए तो मैं इस वचन क्यों बोल रहा हूँ लोग भगवान को यहाँ से मानना शुरू कर दिए तो पूरे लोगों को एक अच्छा दिन आ सकता है इतना मैं बोलते हुए लास्ट में आप सबको ऐसा वचन अच्छा लगा सच्चा लगा तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए भारत देश के अंदर रहने वाले 150 करोड़ जनता को ऐसा विचार पहुंचने दो उनको भी वचन मालूम नहीं होगा मेरे को मालूम नहीं था ना बीस अच्छा साल पहले अगर उनको मालूम हो गए उन्हें भी बदल सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके इतना ही मेरा एक विनंती है शरण का वचन तेईस भाषे में मिलता है पढ़िए और थोड़ा थोड़ा करके हर गांव में हर सिटी के अंदर अनुभव मंडप के ज़रूरत है इतना मैं बोलते हुए लास्ट में बस कल्याण की जमीन से पूरे मेरे भारतवासियों को सर झुका कर शरण करता हूँ